बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं हूं मेहर मुदस्सिर और आप देख रहे हैं हाउ टू वेब डिज़ाइनिंग एंड सॉफ्टवेयर। दोस्तों मैं आज आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो लेकर आया हूं। आज मैं इंशाल्लाह आपको बताऊंगा कि डिवाइस स्पेसिफिकेशन किस तरह से चेंज करते हैं। जैसे कि एक लैपटॉप i5 है, i7 है, Core2Duo है, P4 है, P3, P2, कुछ भी कोई भी है तो हम उसका नेम किस तरह से चेंज कर सकते हैं। जैसे कि ये i5 है, ये i5 मैंने खुद चेंज किया हुआ है। दरअसल ये मेरा लैपटॉप i7 है, i5 मैंने खुद लिखा हुआ है। अगर आपका लैपटॉप i5 है, अगर आप किसी को दिखाना चाहते हैं कि नहीं मेरे पास i5 नहीं है i7 है, तो यहाँ पे i7 भी आप कर सकते हैं। तो किस तरह से करते हैं आइए देखते हैं। उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाल बटन पर क्लिक कर सब्सक्राइब करें और साथ बेल के आइकन पर लाजमी क्लिक करें। तो चलते हैं दोस्तों अपनी वीडियो की तरफ। दोस्तों आपने सबसे पहले करना क्या है, सबसे पहले आपने विंडो का बटन प्रेस किए रखना है और आर का बटन प्रेस कर देना है। मतलब विंडो का बटन दबाई रखना है और आर का बटन दबाना है। तो इस तरह से आपके सामने एक आइकन या कुछ भी इस तरह का शो हो जाएगा। रन ऊपर लिखा होगा, इसके आगे आपने इसके अंदर आपने लिखना है REGETIT। ठीक है, इस तरह से आपने लिखना है और इसे ओके कर देना है। इसको ज़रा ध्यान से देख लें। ठीक है, REGEDIT और ओके कर देना है। ओके करने के बाद दोस्तों आपने यस करना है। यस करने के बाद आप दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह सा डिब्बा आ जाएगा। आपने करना क्या है, ये जो H की लोकल मशीन है इस पर आपने डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद आपने हार्डवेयर पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर डबल क्लिक करेंगे तो नीचे एक ऑप्शन आ जाएगा हार्डवेयर का, हार्डवेयर पे क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे ऑप्शन आएगा डिस्क्रिप्शन का, इस पर क्लिक करने। इस पर क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे सेंट्रल प्रोसेसर लिखा है, उस पर क्लिक करने के बाद आपने 0 पे क्लिक कर देना है। 0 पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देखें प्रोसेसर नेम कोरल i5 लिखा हुआ है, हमने इसको i7 करना है। किस तरह से करना है, आपने प्रोसेसर नेम पर क्लिक करना है, राइट क्लिक करने के बाद मॉडिफाई करना है। मॉडिफाई करने के बाद आपने यहाँ पे इसको एडिट करना है। 5 की जगह यहाँ पे 7 लगा दें, 7 नहीं 8 लगा दें, कुछ भी लगाएंगे अब आपकी मर्ज़ी। अब i7 तक है तो आपने i7 लगाना है। i7 लगाने के बाद आपने यहाँ पे इसको ओके कर देना है। दरअसल मेरा ये लैपटॉप है ही i7। ठीक है, इस तरह से ओके करने के बाद आप यहाँ पे देखें, इसको मैं दोबारा से अभी भी यहाँ पे i5 है तो मैं इसको दोबारा से बंद करके ऑन करता हूँ। ऑन करूँगा तो देखते हैं क्या होता है। यहाँ पे ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे i7 आ गया, कोरल i7। ठीक है, दरअसल ये मेरा है ही i7 था, इसलिए मैंने जानबूझ के i5 किया हुआ। तो कैसी लगी दोस्तों आपको वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल के आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ वो आपको मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।